Students, welcome to your own channel, Experience Tutor. Today we'll discuss physics concept for NEET, AIIMS, West Bengal joints, and other pre-medical examinations. Today's chapter, what we are going to discuss is kinematics, distance, and displacement. Please subscribe our channel and like and share our videos among your friends. So first, let us see what is kinematics. Kinematics is the study of motion of objects when we do not take into account the factors which causes the motion. For example, the nature of forces. So the study of motion when the cause of motion is not taken into factors is called kinematics. Now the next topic, frame of reference. So what is frame of reference? What do we mean by that? So any motion of a body can be observed only if it is changing its position with respect to other body. Therefore, for a motion there need a observer with whose respect the body is moving. Or other way we can say that an observer is a person who is observing the body in a motion. The observer, for his investigation purpose, he sees two things. First, the time, his own time in his own clock, and the position of the changing body, changing position of the body which is moving with respect to coordinate axis system. So these two things, the time and the coordinate system, are collectively known as reference frame. So these are very easy concepts, so we are not wasting much time, just straightforward concepts. Okay, now motion and rest. It is a very easy thing which to define. So if a body is changing its position with time, then it is said to be in motion. And if it is not changing its position with time, then it is said to be at rest. Motion or rest is always relative to a observer. So motion or rest is a combined property of an object under the study of the observer. Therefore, it is no meaning of rest or motion without observer or reference of frame. So the reference of frame, we take it as a coordinate system. Now coordinate system have three axes, x, y, and z. If a particle with passing of time doesn't change its position with respect to x, y, and z axis, then it is said to be at rest with respect to this reference frame. मीन्स यदि कोई ऑब्जेक्ट अपना पोजीशन चेंज नहीं करता है टाइम के साथ साथ अपना पोजीशन चेंज नहीं करता है विद रिस्पेक्ट टू ये एक्स एक्सिस वाई एक्सिस और जेड एक्सिस के इस कोऑर्डिनेट सिस्टम्स से तो उसे हम क्या कहते हैं वो रेस्ट में कहते हैं ठीक है यदि एक ही कोऑर्डिनेट एक्सिस वो चेंज करता है विद रिस्पेक्ट टू टाइम तो उसे हम one dimension motion करते हैं. If only one coordinate changes with time, motion is said to be one dimension. If two coordinates are changing with the time, it is called to be two dimension or motion in a plane. If all the three coordinates are changing with respect to time, then it is said to be three dimensional motion or motion in space.
The reference frame is chosen according to the problem. कौन सा रेफरेंस फ्रेम कैसे चूज करना है ये प्रॉब्लम पे डिपेंड करता है. और यदि मान लीजिए फ्रेम मेंशन ही नहीं किया गया है तो हम लोग ग्राउंड को एज अ रेफरेंस फ्रेम मान के चलते हैं. ठीक है, चलिए ये तो हो गया रेफरेंस फ्रेम. अब हम पढ़ते हैं एक और एक आसान कंसेप्ट, डिस्टेंस एंड डिस्प्लेसमेंट. तो डिस्टेंस क्या है? डिस्टेंस नॉर्मली इज डिफाइंड एज द टोटल path covered by the particle in a definite time interval. तो एक example देखते हैं distance को समझने के लिए. मान लीजिए एक body है A पे है and it is traveling a path ACB and it is moving towards B covering a path from C. So the length of the path is ACB. The distance, total distance, we can say in this case is the arc ACB. But ultimately, the body is displaced from A to B. Or you can say that the shortest distance between A ACB is AB. So AB is called the displacement. So here distance is ACB, distance is equal to path ACB, but displacement is equal to AB, the shortest distance from initial to final position of the object. So it is a vector quantity. Now we'll study displacement in terms of position vector. So see this image. This is x-axis, y-axis and z-axis is here. This is the origin. So two position vectors A and B. A's coordinates are x1, y1, z1. B's coordinates are x2, y2, z2 and delta r is the displacement. Delta r displacement hai. So shortest distance yahi hoga. So ab hum dekhenge triangle a o a b mein kya ho raha hai. O a aur b mein hum ऐसा लिख सकते हैं इसे आर ए प्लस डेल्टा आर ट्रायंगल लॉ ऑफ वेक्टर्स से वेक्टर एडिशन से हम लिख सकते हैं आर ए प्लस डेल्टा आर इज इक्वल टू आर बी. तो हम इसे डेल्टा आर इज इक्वल टू आर बी माइनस आर ए लिख सकते हैं. ये प्लस है उधर जाएगा माइनस हो जाएगा. तो अब आर ए और आर बी का वैल्यू हम बिठा देंगे तो डेल्टा आर इज इक्वल टू कितना आ जाएगा हमारा. आर ए का वैल्यू हम क्या लिख सकते हैं ओके मैं थोड़ा डिटेल में बता देता हूं. इसे हम लिख सकते हैं आर ए इज इक्वल टू x1 i क्या है यूनिट वेक्टर है x y1 j और z1 k. i x एक्सिस को i एक यूनिट वेक्टर है जो x एक्सिस को रिप्रेजेंट करता है. J एक यूनिट वेक्टर है जो y एक्सिस को रिप्रेजेंट करता है और k एक यूनिट वेक्टर है जो z एक्सिस को रिप्रेजेंट करता है. यूनिट वेक्टर किसे कहते हैं जो सिर्फ जिसका मैग्नीट्यूड 1 होता है और जिसका सिर्फ डायरेक्शन होता है. ठीक है, उसी तरह हम इसे लिख सकते हैं वी कैन राइट आर पी एज x2i y2j
और जेड टू के, ऐसे लिख सकते हैं। अब यहाँ पे डेल्टा आर इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, हम माइनस कर देंगे दिस आर बी माइनस आर ए, तो इसे आर टू आई एक्स टू आई वाई टू जे और जेड टू के माइनस एक्स वन आई वाई वन जे और जेड वन के, ऐसे लिख सकते हैं। इसको और यदि सॉल्व करें तो हम इसको लिख सकते हैं एक्स टू माइनस एक्स वन आई कॉमन आ जाएगा प्लस वाई टू माइनस वाई वन जे कॉमन आ जाएगा और प्लस जेड टू माइनस जेड वन यहाँ पे के कॉमन आ जाएगा, ठीक है। तो हम इसे ऐसे लिख सकते हैं, तो इसे हम लिख सकते हैं एक्स टू माइनस एक्स वन को क्या लिखा जा सकता है, डेल्टा आर, तो डेल्टा आर इज इक्वल टू हम लिख सकते हैं डेल्टा एक्स, एक्स टू माइनस एक्स वन डेल्टा एक्स आई डेल्टा वाई, वाई टू माइनस वाई वन डेल्टा वाई जे और जेड टू माइनस जेड वन कितना डेल्टा जेड के, ठीक है। फ्यू इंपॉर्टेंट पॉइंट्स टू रिमेंबर फॉर डिस्टेंस एंड डिस्प्लेसमेंट। सो डिस्टेंस इज अ स्केलर क्वांटिटी, रिमेंबर डिस्टेंस इट इज अ स्केलर क्वांटिटी, स्केलर, व्हाइल डिस्प्लेसमेंट इज अ वेक्टर क्वांटिटी क्वांटिटी। फॉर डिस्टेंस डिपेंड्स अपॉन द पाथ, पाथ ऑफ द ऑब्जेक्ट मूविंग, बट इट इज डिस्प्लेसमेंट इज इंडिपेंडेंट ऑफ द पाथ, इट डिपेंड्स ओनली ऑन द इनिशियल एंड फाइनल पोजिशन ऑफ द बॉडी। फॉर अ मूविंग बॉडी डिस्टेंस कैन नॉट बी जीरो, नाइदर इट कैन बी नेगेटिव, बट डिस्प्लेसमेंट मे बी पॉजिटिव, नेगेटिव और जीरो। इनफाइनाइट डिस्टेंस आर पॉसिबल बिटवीन टू फिक्स्ड पॉइंट बिकॉज इनफाइनाइट पाथ आर पॉसिबल बिटवीन द फिक्स्ड पॉइंट। सो इनफाइनाइट डिस्टेंस इज पॉसिबल इन इनफाइनाइट distance is possible, but infinite displacement is not possible. Only single value of displacement is possible between two fixed point. If a motion is in a straight line without changing the direction, then distance is equal to magnitude of displacement. Distance and displacement are same. In that case, if a body is moving in a straight line without changing its direction, magnitude of displacement may be equal or less than the distance, but it cannot be ever greater than the distance. So magnitude of, so always what will happen, distance will always be greater or equal to displacement. So no case is possible where displacement is greater than the distance. Now let us see few of the numerical examples concepts based on the concept which we have studied till now. चलिए कुछ numericals देखते हैं जो जिस concept को हमने पढ़ा है उसी से based है कुछ numericals. तो क्वेश्चन है, अ पार्टिकल स्टार्ट्स फ्रॉम ओरिजिन गोज अलोंग द एक्स एक्सिस अप टू द पॉइंट 20 मीटर 0.0 एंड रिटर्न्स अलोंग द सेम लाइन टू द पॉइंट -20 मीटर
कॉमा जीरो, फाइंड द डिस्टेंस एंड डिस्प्लेसमेंट ऑफ द पार्टिकल ड्यूरिंग द ट्रिप। चलिए इसको ड्रॉ करते हैं फिगर। तो ये है पार्टिकल, यहाँ से मूव कर रहा है, ये स्ट्रेट जा रहा है, ठीक है। ये आपका ओरिजिन है जीरो जीरो, और ये कहाँ तक मूव करता है, एक पॉइंट ए, इट मूव्स टिल पॉइंट ए, नाउ टिल पॉइंट ए हुज कोऑर्डिनेट इज 20, एंड अगेन फ्रॉम ए इट मूव्स टू अ पॉइंट सी वेयर द कोऑर्डिनेट इज 20 माइनस 20 जीरो, ओके, इन दिस डायरेक्शन। Initially, this was the direction. So, distance is equal to solution. Okay, solution. Now, distance is equal to total path of the journey. That is OA. First, it travels from O to A. So, OA. Modulus means the magnitude of OA. And secondly, it travels from A, that is 20, 0, to C. Therefore, modulus of AC. Now, if we add it, so here, what is the distance? 20 meter. 0 to x, see the x coordinate, 0 to 20. So, 20 meter. And here, what is the distance? It is 40 meter. Correct? So, why? It is moving from 20 to minus 20, to 20 to 0 it is 20, again 0 to minus 20 is 20, 20 plus 20 it is 40, so 20 plus 40 that is 60 meter. So this is the answer of the distance. Now let us calculate the displacement will be equal to OA plus AC, OA plus AC, fine. So OA, what is the coordinate axis in terms of IJ and K? So we can write 20, it is x axis, which is changing, so 20 I likh sakte hain, theek hai, kyunki change kahan pe hai, x axis mein hai. तो ओ ए के बदले में हम क्या लिखेंगे, 20 मैग्नीट्यूड है और एक्स एक्सिस के लिए हम क्या लिखते हैं, आई लिखते हैं, यूनिट वेक्टर आई लिखते हैं, प्लस ए सी के लिए हम क्या लिखेंगे, माइनस 40, मैग्नीट्यूड क्या है, माइनस 40, और कोऑर्डिनेट क्या है, यूनिट वेक्टर क्या हो गया, आई, ठीक है। तो इसको सॉल्व कीजिए, 20 आई माइनस 40 आई, तो ये आ जाएगा माइनस 20 आई, ठीक है, एन एस 20 आई इतना मीटर, ये हो गया आपका डिस्प्लेसमेंट, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, ए कार मूव्स ओ टू डी अलोंग द पाथ ओ ए बी सी डी एज सोन इन द फिगर, व्हाट इज द डिस्टेंस ट्रेवल्ड एंड नेट डिस्प्लेसमेंट। तो यहाँ पे डिस्टेंस कितना हो जाएगा, डिस्टेंस हो जाएगा हमारा टोटल पाथ कवर्ड इन द जर्नी, ओ ए, सबसे पहले ओ से ए गया, ओ ए हो गया, प्लस ए बी, ए से बी गया, प्लस बी से सी गया, बी सी, और प्लस सी से डी गया, सी डी, ये हो गया टोटल पाथ कवर्ड इन द जर्नी। तो ओ ए कितना है, 8 किलोमीटर है, प्लस ए बी कितना है, 4 किलोमीटर है, प्लस बी सी कितना है, 4 किलोमीटर है, प्लस 1 किलोमीटर है, तो इसको ऐड कर लीजिए, तो ये हो गया 17 किलोमीटर इज द आंसर फॉर द डिस्टेंस। नाउ डिस्प्लेसमेंट, सो डिस्प्लेसमेंट विल बी अगेन initial to final point. So OA plus AB plus BC plus CD. So here we are not writing modulus, remember,
for displacement. So OA can be represented as 8i because it is x-axis, plus AB can be represented as AB minus 4j. BC can be represented as minus 4i. This side B to C negative x-axis, so minus 4i. And CD is plus y-axis, so 1j, or you can just write j. So if you solve it, kitna ho jayega isse solve karne ke baad? 8i minus 4i, that is 4i. And minus 4j minus plus j is minus 3j. It will be minus 3j. Fine. This is the displacement. But we have to write in proper form. So magnitude of displacement will be क्या होता है a square plus b square. तो a क्या है हमारा 4 square, b क्या है 3 square. तो इसको हम लिख सकते हैं 16 plus 9 that is 25, और इसका root क्या होगा 5. तो ये तो हो गया magnitude. अब displacement का हमें direction निकालना है. तो डायरेक्शन हम कैसे निकाल सकते हैं? डायरेक्शन निकालने के लिए हमें करना पड़ेगा क्या होता है, थीटा इज इक्वल टू टेन इनवर्स वाई और एक्स. ठीक है, ये होता फार्मूला. तो टेन इनवर्स वाई कितना है हमारे इस केस में? वाई है 3 और एक्स क्या है 4 है. तो इसको सॉल्व कीजिए तो कितना आएगा 37 डिग्री आएगा. ठीक है, तो 37 डिग्री किधर? साउथ ईस्ट, साउथ ऑफ ईस्ट. तो ये यदि हमारा कोऑर्डिनेट एक्सिस है, तो एक कोऑर्डिनेट एक्सिस, ये यदि हमारा कोऑर्डिनेट एक्सिस है जिसमें कि ये ईस्ट है, ये नॉर्थ है, ये वेस्ट है और ये साउथ है, तो हमारा डायरेक्शन क्या होगा? ये डायरेक्शन होगा 4i minus 3j का डायरेक्शन क्या हो जाएगा? ये एरो का डायरेक्शन होगा और ये एंगल कितना होगा? 37 डिग्री. ठीक है, ये हो गया आंसर. ये मैग्नीट्यूड है, ये डायरेक्शन है. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन. नेक्स्ट क्वेश्चन, ए पार्टिकल गोज अलोंग अ क्वाड्रेंट ऑफ अ सर्कल ऑफ रेडियस 10 मीटर फ्रॉम ए टू बी एज शोन इन द फिगर. ठीक है, यहां से ए से बी तक एरो के डायरेक्शन में एक पार्टिकल जा रहा है. फाइंड द मैग्नीट्यूड ऑफ द ऑफ डिस्प्लेसमेंट एंड डिस्टेंस अलोंग द पाथ ए बी एंड एंगल बिटवीन द डिस्प्लेसमेंट वेक्टर एंड एक्स एक्सिस. ठीक है, डिस्टेंस, डिस्प्लेसमेंट और एंगल निकालना है. चलिए इसको सॉल्व करते हैं. ये हो गया सॉल्यूशन. तो सबसे पहले हम क्या करेंगे? डिस्प्लेसमेंट निकालेंगे. तो डिस्प्लेसमेंट क्या हो जाएगा? डिस्प्लेसमेंट इज इक्वल टू हो जाएगा डिस्प्लेसमेंट ए बी इज इक्वल टू, ए बी निकालना है तो ए बी का डिस्प्लेसमेंट क्या हो जाएगा हमारा? हो जाएगा ओ पोजिशन वेक्टर ओ बी माइनस ओ ए. तो ओ बी माइनस ओ ए. ठीक है, और B का पोजीशन वेक्टर क्या होगा? ओरिजिन से यदि ले तो OB. ठीक है, और फाइनल पोजीशन, और A का पोजीशन वेक्टर क्या हो जाएगा? OA. तो OB माइनस OA. तो हम इसको लिख सकते हैं OB इज इक्वल टू, हम क्या लिख सकते हैं? 10 J.
ठीक है, और माइनस ओ ए टेन आई। क्यों लिखा टेन जे और टेन आई, टेन जे और टेन आई क्यों लिखा? यहाँ पे देखिए क्वेश्चन में क्या कहा है कि सर्कल ऑफ रेडियस 10 मीटर फ्रॉम ए टू बी, तो आई एक्स एक्सिस क्या हो जाएगा 10, वाई एक्सिस कितना हो जाएगा, ये रेडियस है तो रेडियस ऑफ ए सर्कल एक्स एक्सिस भी 10 होगा, वाई एक्सिस भी 10 होगा, ठीक है। ओ बी क्या हो जाएगा, ओ बी वाई एक्सिस में आ रहा है इसलिए वो 10 जे, माइनस ओ ए क्या है एक्स एक्सिस में आ रहा है इसलिए 10 आई। अब इसका ये तो हो गया हमारा डिस्प्लेसमेंट वेक्टर। अब इसका मैग्नीट्यूड यदि हम निकालें तो ए बी का मैग्नीट्यूड हो जाएगा अंडर रूट 10 स्क्वायर प्लस 10 स्क्वायर, तो यहाँ पे ये 100 प्लस 100, ये यहाँ पे हो गया 200, ठीक है। अब 200 को हम लिख सकते हैं 10√2 मीटर। अब इन ट्रायंगल ओबीसी वी कैन राइट 10 थीटा इज इक्वल टू ओए अपॉन ओबी, तो ओएस वैल्यू इज 1, ओबीस वैल्यू इज 1, सो दे कैंसिल आउट, therefore 1 which implies that 10 45 degree, so theta is equal to how much 45 degree, this we got fine. We need to find theta. Now theta is 45, this angle is 45, so what is the total angle? This is 90 degree. So what is the total angle? Total angle, angle between the displacement vector OC and X axis. So is OC, angle between OC and X axis will be 90 plus 45, that is 135 degree. This is the answer. You have to find the angle between OC and X axis. So this is the angle. Now, हमें क्या फाइंड करना है, डिस्टेंस फाइंड करना है, तो डिस्टेंस फाइंड करने के लिए तो पाथ को देखेंगे, तो डिस्टेंस ऑफ पाथ ए बी कितना हो जाएगा, डिस्टेंस ऑफ पाथ ए बी इज इक्वल टू 1/4 ऑफ द सर्कमफ्रेंस, सर्कमफ्रेंस, एंड सर्कमफ्रेंस का क्या फॉर्मूला होता है, 2 पाई आर होता है, वेयर आर इज द रेडियस, तो इसको कैंसिल कीजिए, 2 पाई आर, आर का वैल्यू कितना है हमारे पास, आर का वैल्यू 10 है, तो 1/4 2 पाई 10 कीजिए, 2 1 जा 2 2 जा ये 5 जा, तो हम लिख सकते हैं 5 pi meter is the answer for the distance. चलिए next हम करते हैं, next question है, on an open ground a motorcyclist follows a track that turns to his left by an angle of 60 degree after 500 meter starting from the given turn. Specify the distance of the motorcyclist at 3rd, 6th and 8th turn. याद रखिएगा 3rd, 6th and 8th turn. Compare the magnitude of the displacement with the total path length covered by the motorcyclist in each case. So solution. Now डिस्प्लेसमेंट यदि हम लिखना चाहें तो सबसे पहले थर्ड टर्न, तो एट थर्ड टर्न के लिए हम डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट निकालेंगे,
एट थर्ड टर्न डिस्प्लेसमेंट देखते हैं। डिस्प्लेसमेंट इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, डिस्प्लेसमेंट का मॉडुलस कितना हो जाएगा, मैग्नीट्यूड ओ ए प्लस ए बी प्लस बी सी, बी सी तो यहाँ पे थर्ड टर्न है, देखिए ये थर्ड टर्न है तो इसका रिजल्टेंट क्या हो जाएगा ओसी, ठीक है। यहाँ से यहाँ तक का डिस्प्लेसमेंट ये है, ओसी इज इक्वल टू हम क्या लिख सकते हैं ओ ए ए बी बी सी लिख सकते हैं, तो वही लिखा हुआ है मैग्नीट्यूड ऑफ ओ ए ओ ए बी एंड बी सी। ओ ए और ये इज इक्वल टू इसका रिजल्टेंट क्या है ओ सी है, ठीक है। अब ओ ए इज इक्वल टू क्या लिखेंगे हम, वॉट ओ ए ओ ए वेर इज ओ ए, ओ ए इज दिस, सो वी कैन राइट 500 एंड दिस इज कॉस 60, तो यू कैन राइट इट इज मेकिंग 60 डिग्री, सो यू कैन राइट कॉस 60 डिग्री, कॉस 60 डिग्री, वी हैव टू डिफाइन द डायरेक्शन ऑल्सो। तो फिर ओ ए लिख दिया, ए बी क्या हो जाएगा, ए बी यहाँ पे देखिए इस डायरेक्शन में सीधा 60 स्ट्रेट है, तो हम लिखेंगे इसको जस्ट 500 और नेक्स्ट है इस डायरेक्शन लेफ्ट में मुड़ गया है, मीन्स इट टर्न्स टुवर्ड्स लेफ्ट, सो अगेन कॉस 60, सो 500 कॉस 60 डिग्री, फाइन। नाउ पुट द वैल्यूज ऑफ कॉस 60, कॉस 60 इज इक्वल टू हाफ, देयरफॉर 500 प्लस 500 हाफ कैंसिल इट, दिस इज 250, दिस इज 250, सो 250 प्लस 500 प्लस 500 इट विल बी 1000 मीटर, फाइन। ये तो डिस्प्लेसमेंट हो गया फ्रॉम ओ टू सी इज 1000 मीटर। अब हम लोग क्या करेंगे, डिस्टेंस डिस्टेंस निकालेंगे, तो डिस्टेंस कितना कवर किया, ये 500 प्लस 500 प्लस 500, तो तीन बार 500 दैट इज कितना हो गया 1500 हो गया, डिस्टेंस हमारा 1500 मीटर हो गया, ठीक है। अब देखिए सिक्स टर्न कहाँ है, सिक्स टर्न यहाँ पे सिक्स टर्न है, तो इनिशियल और फाइनल पोजीशन क्या हो जाता है सेम है, इसका मतलब क्या हो गया डिस्प्लेसमेंट क्या हो गया जीरो हो गया, लेकिन डिस्टेंस कितना कवर किया, यहाँ 500 500 500 500 500 500 सिक्स टाइम्स, तो 6 × 500 तो कितना हो गया 3000, करेक्ट। तो यहाँ पे लिख लेते हैं सिक्स टर्न का, सिक्स टर्न फाइन। तो डिस्प्लेसमेंट इज इक्वल टू जीरो बिकॉज इनिशियल एंड फाइनल पोजिशन इज सेम, एंड सेकेंड डिस्टेंस 10 is equal to 6 × 500, that is 3000 meter. उसके बाद eighth turn, चलिए eighth turn देखते हैं image में, eighth turn में कहाँ मतलब कहाँ, यहाँ पे eighth turn मतलब यहाँ पे, तो eighth turn is equal to हम लिख सकते हैं कितना, यहाँ से यहाँ तक गया that is 500 cos 60 डिग्री, फिर यहाँ से यहाँ तक किया कितना 500 cos 60 डिग्री, मीन्स 500 cos 60 प्लस 500 cos 60, ये हो गया टोटल डिस्प्लेसमेंट, ठीक है।
और डिस्टेंस कितना हो जाएगा, पूरा यहाँ तक आया, मीन्स 500 500 500 500 500 500 500 500 8 टाइम्स 500, तो 8 इंटू 500 दैट इज 4000। ठीक है, चलिए इसे सॉल्व करते हैं। डिस्प्लेसमेंट डिस्प्लेसमेंट इज इक्वल टू 500 cos 60 degree तो यहां पे देखिए टोटल ओ से 8 टर्न में कहां पे पहुंच रहा है, यहां पे बी तक पहुंच रहा है। तो ये देखिए यहां पे कितना एंगल कितना हो जाएगा, एंगल यहां पे 30 हो जाएगा। ठीक है, तो हम इसको ऐसे लिख सकते हैं 500 cos 60 by 2 a twice। ठीक है, 2 into 500 cos 60 by 2, इसको सॉल्व कीजिए तो ये हो जाएगा 1000 और cos 60 by 2 cos 30, cos 30 का वैल्यू कितना होता है रूट 3 by 2, तो ये कैंसिल हो जाएगा 500 रूट 3 मीटर। ये तो हो गया डिस्प्लेसमेंट। अब डिस्टेंस कितना हो जाएगा, डिस्टेंस हो गया 500 इंटू 8, तो ये कितना हो जाएगा 4000 मीटर। ठीक है, और लास्ट में पूछा है डिस्प्लेसमेंट और डिस्टेंस का रेशियो क्या हो जाएगा। देयरफॉर डिस्प्लेसमेंट displacement upon distance is equal to कितना होगा 500 root 3 upon 4000। ठीक है, इसको सॉल्व करते हैं root 3 upon 8, ये हो गया रेशियो। चलिए please subscribe, like and share our channel, and please suggest if you have any suggestions for us. Thank you for your support and welcome to the next lesson which we are uploading very soon. Thank you very much.